नाविरा कफ हो गया। मैं हर प्रोडक्ट चूज करने से पहले इंग्रेडिएंट ज़रूर पढ़ती हूँ। बच्चों का मैटर है, कॉम्प्रोमाइज़ का सवाल ही नहीं। तो जब मेरी बच्ची को फ्रीक्वेंट कफ और थ्रॉट इशू होने लगा, देन आई फाउंड बेबी ऑर्गेनो का सितोपलादी चूरन। ये एक टाइम टेस्टेड आयुर्वेदिक फॉर्मुलेशन है, स्पेशली फॉर द किड्स। सितोपलादी चूरन में है पिपली, थ्वाक और शक्करा जैसी आयुर्वेदिक इंग्रेडिएंट्स। बस एक छोटी सी पिंच चूरन को इक्वल अमाउंट ऑफ हनी के साथ मिलाकर देना होता है मील के बाद। टेस्ट भी अच्छा है तो बच्चों को इजीली दे सकते हैं। सितोपलादी चूरन से बच्चों को कोल्ड, कफ एंड थ्रॉट पेन में इंस्टेंट रिलीफ मिलता है। इट इज़ ऑल्सो FDCA अप्रूव्ड एंड GMP सर्टिफाइड। स्मार्ट पेरेंटिंग के लिए स्मार्ट चॉइसेस ज़रूरी हैं एंड बेबी ऑर्गेनो सितोपलादी चूरन इज़ वन ऑफ माइन। आप इसे बेबी ऑर्गेनो की ऑफिशियल वेबसाइट या तो फ्लिपकार्ट, अमेज़ॉन और ब्लिंकिट से भी इजीली ऑर्डर कर सकते हैं।